हाय गाइस, वेलकम टू अ सिक डे इन माय लाइफ। मेरी तबीयत बिल्कुल ठीक नहीं थी, ऑफिस जाने का बिल्कुल मन नहीं था, बट आई हैड टू क्योंकि मुझे कुछ इंपॉर्टेंट काम था। तो वहाँ मैं लेकर गई थी अपने साथ पनीर, साथ में मेरे पास थी कुछ टॉफ़ी। घर पे आके मैंने खाया ग्रीन एप्पल। एंड फॉर डिनर बहुत ही होलसम मैंने कुछ बनवाया था, वो जो कि था मूंग की दाल का चीला, जिसमें ना फिलिंग भी थी मटर और पनीर वाली। साथ में चटनी मैंने ली थी। मज़ा आ जाता है मेरे को तो ये चीला खा के सच्ची। एंड फिर मैंने ना बिस्किट्स भी खाए थे कुछ कॉफ़ी के साथ। एंड आई हैड कैमोमाइल टी ऑल्सो। अपनी दवाई मैंने ली एंड आई वेंट टू स्लीप। ओके बाय, सब्सक्राइब फॉर मोर।